हेलो गाइज, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं कि व्हाट ट्रांसफॉर्मर प्रोड्यूस हैमिंग साउंड। मतलब कि ट्रांसफॉर्मर से जो की जो आवाज़ आती है, एक तरह से मान लीजिए कि मधुमक्खी किस तरह से हनहनाती है, उसी तरह से ट्रांसफॉर्मर से भी आवाज़ आता है। ये चीज़ आप ट्रांसफॉर्मर के से जब पास होते होंगे, गुजरते होंगे वहाँ से, तो आपको ये चीज़ नोटिस जरूर किए होंगे कि आखिर ये आवाज़ क्यों आता है। क्योंकि साइंस के पीछे कुछ भी होता है तो उसके पीछे कुछ ना कुछ साइंस में कारण होता है। तो आइए उस कारण को हम लोग देखते हैं कि आखिर ये ट्रांसफॉर्मर में जो आवाज़ आता है हमिंग का, वो क्यों आता है, आखिर इसके पीछे रीजन क्या है। ठीक है, तो चलिए हम लोग समझते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इस ट्रांसफॉर्मर को देखते हैं। तो इस ट्रांसफॉर्मर का थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे डायग्राम बनाते हैं ताकि आपको समझने में कोई भी दिक्कत ना हो। ठीक है, तो ये इस तरह से इसका जो एक रफ डायग्राम हम लोग इस तरह से बनाते हैं ट्रांसफॉर्मर को समझने के लिए, जिसमें क्या होता है कि हमारा दो वाइंडिंग इस तरह से होता है। ये हमारा हो गया प्राइमरी वाइंडिंग, जिसमें हम लोग क्या करेंगे, सप्लाई को कनेक्ट करेंगे, एसी सप्लाई को। ठीक है, और ये हमारा हो गया सेकेंडरी वाइंडिंग, जिसमें हम लोग क्या करेंगे, लोड को कनेक्ट करेंगे। ठीक है, अब हम लोग इसको जानते हैं, जैसे कि पिछले वीडियो में हम लोगों ने देख लिया था कि ट्रांसफॉर्मर आखिर काम कैसे करता है। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि इस पे क्या होता है कि जैसे हम लोग इसमें सप्लाई देते हैं तो यहाँ पे क्या करता है कि हमारा ईएमएफ जनरेट होता है, जिसके कारण क्या होता है कि फ्लक्स होता है। और ये फ्लक्स क्या करता है कि इसमें कोर में हमारा क्या करता है कि ट्रेवल करता है। और ये कोर किस चीज़ का बना होता है, सिलिकॉन स्टील का, और वो भी पतला पतला सिलिकॉन स्टील। देखिए यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि ये कोर क्या है, पतला पतला है। एक एक शीट्स को क्या किया हुआ सिलिकॉन स्टील का यहाँ पे लगाया गया है और इसको मोटा किया गया है। ठीक है, तो इसको यहाँ पे साइड में रखते हैं और यहाँ पे देखते हैं कि इसमें क्या हुआ, हमारा फ्लक्स ट्रेवल कर रहा है। और ये काम करता है फैराडे लॉ ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, जिन्होंने हमें एक फॉर्मूला दिया था d∅ dt। मतलब कि टाइम के साथ क्या होगा कि जैसे जैसे टाइम चेंज होगा वैसे वैसे क्या करेगा, फ्लक्स भी हमारा क्या करेगा, वेरी करेगा। मतलब कि यहाँ पे था तो यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, इस तरह से। तो यहाँ पे हम लोग समझ रहे हैं कि जैसे यहाँ पे हम लोग वोल्टेज दिए तो यहाँ पे क्या करेगा, हमारा फ्लक्स बनेगा ईएमएफ का कारण, और यहाँ पे लिंक होगा। तो देखिए जैसे क्या करें कि हम लोग क्या करें, यहाँ पे एसी सप्लाई दिए, हम लोग यहाँ पे। ठीक है, अब इंडिया का जो फ्रीक्वेंसी है वो कितना है, 50 हर्ट्ज। मतलब कि एक बार में कितना बार, एक सेकेंड में 50 बार ये क्या करेगा, अप एंड डाउन करेगा। मतलब कि 100 साइकिल ये करेगा, 50 बार ऊपर 50 बार नीचे। तो देखिए जैसे क्या होगा कि हमारा ये पॉजिटिव साइकिल गया, जैसे कि ये हमारा पॉजिटिव साइकिल गया तो क्या होगा कि यह किस चीज़ का, सिलिकॉन स्टील का जब बना है ये कोर, तो इस पर क्या होगा कि एक फोर्स लगेगा। मतलब कि ये एक्सपेंड होना चाहेगा। जैसे इस पर पॉजिटिव साइकिल गया तो ये चाहेगा कि हम इसका जो कोर है, ये सोचेगा हर एक कोर कि हम क्या करें, अपना साइज को बढ़ाएं। जैसे मतलब कि मान लीजिए इरेजर है, इरेजर समझिए, तो इसको क्या करेंगे कि जैसे इस पर फोर्स लगाएं तो ये क्या हमारा लंबा हो जाएगा। और इरेजर को जैसे छोड़ते हैं वो क्या करता है, अपना ओरिजिनल साइज में आ जाता है। इसी तरह से जैसे इस पर पॉजिटिव साइकिल जाएगा तो ये कोर क्या होगा, बड़ा होना चाहता है। ठीक है, एक्सपेंड होना चाहता है, इस पर फोर्स लगेगा। और जैसे नेगेटिव साइकिल जाएगा ये फिर से अपना उसी रूप में आ जाएगा। मतलब जो इसका ओरिजिनल था सिर्फ उसी रूप में ये आना चाहेगा। ठीक है, लेकिन ये चीज़ हम लोग मतलब कि देख नहीं सकते हैं, सिर्फ हम लोग महसूस कर सकते हैं। मतलब कि आवाज़ से, जैसे कि आवाज़ सुनते हैं तो हम जो आवाज़ आता है उसी से। तो ये क्या करता है कि ये ऐसा एक सेकंड में 50 बार होता है। अब समझ लीजिए कि 50 बार फैल रहा, 50 बार सिकुड़ रहा। मतलब कि और ये जो प्रक्रिया है कि मतलब कि एक्सपेंड और मतलब कि बड़ा होना और छोटा होना, कंप्रेस होना, वो बार बार होते रहता है। मतलब कि एक सेकंड में 50 बार बड़ा हो रहा है, 50 बार छोटा हो रहा है। इसी का कारण क्या होता है कि ये हमारा आवाज़ करने लगता है, मतलब कि वाइब्रेशन करने लगता है। क्योंकि इसको आप कितना भी टाइट क्यों नहीं कर लीजिए, इसका मतलब कि इसके बीच में क्या होता है कि गैप होते हैं, हल्का फुल्का क्या होता है कि एयर गैप रहते हैं। इसी के कारण क्या होता है कि इसमें नॉइज आने लगता है, हमिंग का साउंड होने लगता है। तो ये चीज़ आप समझ गए। तो इसी को हम लोग एक टेक्निकल नेम दे दिए, मैग्नेटो स्ट्रक्शन। मैग्नेटो स्ट्रिक्शन। इलेक्ट्रिकल के भाषा में इसे मैग्नेटो स्ट्रिक्शन बोला जाता है। अगर आपसे इलेक्ट्रिकल के इंटरव्यू में पूछ दिया जाएगा कि ट्रांसफॉर्मर हमारा हमिंग साउंड क्यों प्रोड्यूस करता है, तो सिर्फ आपको एक जवाब देना है कि ड्यू टू मैग्नेटो स्ट्रिक्शन। मतलब कि मैग्नेटो स्ट्रिक्शन के कारण होता है। क्यों होता है तो आप इस तरह समझा दिए कि हमारा जो फ्लक्स बनता है वो टाइम के साथ क्या होता है, वेरी होता है। जिसके कारण क्या होता है कि जैसे पॉजिटिव साइकिल आता है वो एक्सपेंड होना चाहता है, जैसे नेगेटिव साइकिल आता है वो कंप्रेस होना चाहता है। इसी कारण क्या होता है कि हमारा वाइब्रेशन प्रोड्यूस हो जाता है, और वाइब्रेशन होने के कारण क्या होता है कि वो हमिंग साउंड प्रोड्यूस करने लगता है। तो इसके लिए क्या किया जाता है कि इसको मतलब कि टाइट किया जाता है, टाइट
लेकिन आप कितना भी टाइट कर लिए, कितना भी, ये आवाज़ प्रोड्यूस करेगा ही करेगा, क्योंकि कुछ ना कुछ एयर गैप रह जाते हैं। तो बस आज की वीडियो में इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट जो नोटिफिकेशन है वो भी मिल जाए। तो वीडियो कैसा लगा वो कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो तब तक मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बोलते रहिए जय हिंद, वंदे मातरम।